एक पुराने गांव में एक कुत्ता रहता था जिसका नाम शेरू था, और उसी घर में एक बिल्ली रहती थी जिसका नाम मीना था। दोनों पिछले 200 वर्षों से एक दूसरे के दुश्मन माने जाते थे। जब भी शेरू मीना को देखता, भौंकने लगता और मीना फुफकार कर छत पर चढ़ जाती। घर वाले भी कहने लगे थे कि कुत्ता और बिल्ली कभी दोस्त नहीं बन सकते। समय बीतता गया, पीढ़ियां बदलीं, लेकिन उनकी दुश्मनी की कहानी चलती रही। दोनों एक ही आंगन में रहते थे, फिर भी एक दूसरे से बात तक नहीं करते थे। शेरू को लगता था कि मीना चालाक है और मीना को लगता था कि शेरू बहुत गुस्सैल है। एक दिन गांव में तेज आंधी आई। घर की छत गिरने वाली थी। मीना अंदर फंस गई और बाहर निकल नहीं पा रही थी। शेरू ने उसकी आवाज सुनी और बिना सोचे समझे अंदर दौड़ गया। उसने मीना को सुरक्षित बाहर निकाल लिया। उस दिन दोनों को समझ आया कि दुश्मनी बेकार है। डर और मुसीबत में दोनों ने एक दूसरे का साथ दिया। धीरे धीरे बातचीत शुरू हुई, गुस्सा कम हुआ और 200 साल पुरानी दुश्मनी दोस्ती में बदल गई।